वॉकी टॉकी न्यूज़ से मैं ही योगेश ठाकुर। कवर्धा जिले के रानी दहरा जलप्रपात देखने आए 5 पर्यटक लौटते वक्त पुल से बह गए, जिसमें एक की मौत हो गई जबकि अब एक लापता है। 3 को बचाया गया है, वहीं एक की तलाश जारी है। वहीं भारी बारिश से दिल्ली राजहरा में बाढ़ जैसे हालात बन गए हैं। नाले के तेज बहाव में गाय भी बह गई। दिल्ली राजहरा से अंतागढ़ जाने वाले रेलवे ट्रैक जलभराव के कारण डूब गया है। छत्तीसगढ़ में मौसम विभाग ने सभी जिलों में आज बारिश का येलो अलर्ट जारी किया है। रायपुर के कुछ हिस्सों में सुबह के वक्त से बारिश हुई। रायपुर में शनिवार को बिजली गिरने से एक युवक की भी मौत हुई, जबकि 2 घायल हैं। 3 युवक छत पर गेम खेलने बैठे थे, इसी दौरान अचानक बिजली गिर पड़ी। घायलों का इलाज जारी है। घटना खमाड़ी की भावना नगर की है। शहर से जुड़ी सभी अपडेट्स के लिए देखते रहिए वॉकी टॉकी न्यूज़। चैनल सब्सक्राइब करना और इंस्टाग्राम पेज फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें। नमस्कार।